गया में रेलवे पुलिस उपाध्यक्ष का निरीक्षण चल रहा है। पितृपक्ष में प्रतिनियुक्ति की गई है। बाहर से लोग आए हैं, उसका निरीक्षण करने आए हैं। रेल डीआईजी उमाशंकर प्रसाद ने बताया कि पितृपक्ष मेले में 18 पोस्ट बनाया गया है। गया रेलवे पुलिस उपाध्यक्ष का निरीक्षण चल रहा है। पितृपक्ष में प्रतिनियुक्ति की गई है। बाहर से लोग आए हैं, उसका निरीक्षण करने आए हैं। रेल डीआईजी उमाशंकर प्रसाद ने बताया कि पितृपक्ष मेले में 18 पोस्ट बनाया गया है। सभी जगह बल प्रतिनियुक्त किया गया है। 66 होमगार्ड को सभी जगह पोस्ट पर प्रतिनियुक्ति किया गया है। पोस्ट पर होमगार्ड और पुलिस बल की तैनाती की गई है। सभी तरह के अधिकारी आए हुए हैं। स्टेशन पर शांतिपूर्ण से चल रहा है। धमकी भरे मैसेज की सत्यता की जांच कराई जाती है। घटना नहीं होने नहीं दिया जाएगा। आरपीएफ एवं जीआरपी को लगातार ड्यूटी कर रहे हैं, उनसे पूरी तरह से ड्यूटी लिया जाए। जीआरपी के पास बल की कमी है। अपराधियों के इलाके को चिन्हित किया जा रहा है। ऑफिस का अधीक्षक है गया के उनका निरीक्षण करना है, उसी के सिलसिले में आए हैं। और साथ ही मेरा प्रतिपक्ष का चल रहा है। प्रतिपक्ष में हम लोगों ने प्रतिनियुक्ति की गई है। यहाँ नेशनल से भी और बाहर से भी बल आए हैं और कहाँ कहाँ पर पोस्ट बनाए गए हैं उसकी समीक्षा करनी है। हमारे पदाधिकारियों का जो कार्य किया जाता है उसकी समीक्षा की जानी है। कांडों का निष्पादन त्वरित हो इसकी समीक्षा की जानी है। और विधि व्यवस्था देखनी है कि जो हम लोग का लैंड और अनुसंधान अलग अलग किया गया है वो कैसा चल रहा है। इस पर अभी पितृपक्ष मेला भी चल रहा है सर, इसके लिए क्या पितृपक्ष मेला में हम लोगों का पोस्ट 18 पोस्ट बनाया गया है। सभी जगह बल प्रतिनियुक्त किया गया है। हम लोगों को बहुत बल नहीं मिला है, लेकिन 66 होमगार्ड और 18 अफसर बाहर से आए हैं। बाकी पहले से ही पदाधिकारी फोर्स यहाँ मुख्यालय से हमारे पुलिस अधीक्षक द्वारा भेजा गया है। डीएसपी आए हैं, इंस्पेक्टर आए हैं, मेजर आए हैं, सब लोग आए हैं, सब रैंक के लोग आए हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, सबको स्मूथली चल रहा है। रेलवे स्टेशन पर जो किसी के साथ कोई घटना नहीं घटे इसकी व्यवस्था की जा रही है। और आरपीएफ और जीआरपी के समन्वय से सब शांतिपूर्ण से। रिपोर्ट बाय प्रवीण ओझा, समाचार इंडिया न्यूज।